Hello students, how are you all? Welcome back to our classes. In previous lecture, we have studied about the grammar and in that we have studied about the chapter number one, the sentence. Okay, I hope the sentence part is clearly understood by you. Now, in today's lecture, we will study the next two topic, that is phrase and the close. Okay? Okay, phrase. What is phrase? Phrase is a group of words. What is phrase? A phrase is a group of words like sentence. But there is a small difference between the sentence and the phrase. In sentence, a group of words are there, but they are arranged in a proper manner to make the complete sense. Okay? But in phrase, group of words makes the sense but not the complete sense. थोड़ा बहुत उसका मीनिंग समझ में आता है, but proper full meaning उसका समझ में नहीं आता है. So it is called a phrase. A phrase is a group of word which makes some sense but not the complete sense. Okay students, next topic is close. We will study in detail. Okay, let's start. Now, हमने अभी सेंटेंसेस पढ़े, अभी हम क्या पढ़ेंगे? नेक्स्ट इज द फ्रेज. नेक्स्ट क्या है टॉपिक? द फ्रेज. नाउ रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस. अभी फ्रेज क्या है? चलो पहले हम एग्जाम्पल, कुछ इसमें 9 दिए हैं, वो रीड कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताती हूँ कि फ्रेसेस क्या है. ठीक है, चलो 1 मिनट. Okay, here, number one, across the road, under the table, a funny story, at the airport, of no use, yesterday evening, on the tree, in the mirror, a cricket match. हमने 9 phrases read किए हैं. तो phrases का मतलब क्या? तो चलो हम देखते हैं नीचे क्या sentence दिया है. The above group of words make some sense. क्या? Some means थोड़ी बहुत. Some means थोड़ी बहुत. हमने ऊपर पढ़ा था सेंटेंस which makes the complete sense. मतलब proper meaning उसका full meaning निकलना चाहिए. But इसमें क्या बोला है phrase में? Some sense. मतलब थोड़ी थोड़ा meaning उसमें से निकलना चाहिए. Okay? Therefore, they are called phrases. उसको क्या बोलते हैं? Phrases, ऐसे group of words that make some sense but not complete sense. पूरी sense नहीं but कुछ sense उसमें से निकलती है, उसको क्या बोलते हैं? Phrases. क्या? Okay, चलो. Now here on the next page there is a definition of the phrases. Okay, चलो. A group of words that makes some sense but not a complete sense is called phrase. Okay, ऐसे group of words जो थोड़ी बहुत sense बनाते हैं, complete sense उसमें से मतलब complete meaning उसका हम लोग judge नहीं कर सकते, उनको बोलते हैं हम लोग phrase. Now again this purple box arrived means you have to remember this points. Okay, चलो. Phrase, तो phrase क्या है? This group of words don't have a verb. Phrase में क्या होता है? उसमें group of words होते हैं but verb. Verb means action. Action words वो उसमें नहीं होते हैं. तो ये क्या हुआ? एक MCQ बन गया. Multiple question. Okay, मैं आपसे पूछूं कि this group of words don't have a verb. तो वो किस में होते हैं? Sentence और a phrase. तो आप लिखोगे phrase. तो phrase में verb नहीं आता है. Market don't have a verb. किस में? Phrase में. Okay. Next is sentence. This groups of word have a verb. ये ऐसा ग्रुप ऑफ वर्ड है जो वर्ब यूज करता है. जिस ग्रुप ऑफ वर्ड्स में वर्ब आता है
वो सेंटेंस जिस ग्रुप ऑफ वर्ड्स में वर्ब नहीं आता है वो फ्रेज। क्लियर? चलो नेक्स्ट। रिमेंबर दैट जस्ट एनी ग्रुप ऑफ वर्ड्स कैन नॉट बी डिस्क्राइब्ड एज अ फ्रेज। कोई भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स उठा के आप आ जाओ और मैम को बोलो कि ये फ्रेज है, तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं। क्यों? बिकॉज अ फ्रेज मस्ट हैव सम सेंस। ओके, क्या आना चाहिए? फ्रेज ऐसा होना चाहिए जिसमें पूरा मीनिंग तो आपको नहीं समझ में, बट कुछ मीनिंग आपको समझ में आना चाहिए। ओके, चलो लेट्स सी एग्जांपल। प्लेड अ हॉकी, प्लेड अ हॉकी, ये क्यों फ्रेज नहीं है? और अगर ये फ्रेज है तो आप मुझे बता सकते हो ये फ्रेज है कि नहीं? ओके, क्यों? बिकॉज ये प्लेड हॉकी प्रॉपर कंप्लीट सेंस नहीं बनाता है, और प्लेड अगेन वर्ब आ गया तो फ्रेज में कभी वर्ब नहीं आता है। ओके, नेक्स्ट इज अ हॉकी मैच, अ हॉकी मैच, तो ये फ्रेज है। ओके, चलो नेक्स्ट। अ फ्रेज कैन बी फॉर्म्ड इनटू अ सेंटेंस बाय एडिंग समथिंग मीनिंगफुल टू इट। अ फ्रेज कैन बी फॉर्म्ड, फ्रेज बना सकते हैं सेंटेंस में से बाय एडिंग समथिंग मीनिंगफुल टू इट। ओके, चलो देखते हैं। यहां पे फ्रेज दिया है ऑफ नो यूज, एक फ्रेज दिया है उसका हमें एक सेंटेंस बनाना है। दिस आर्टिकल इज ऑफ नो यूज टू मी, तो ये आ गया ऑफ नो यूज। तो फ्रेज में से हम लोग कुछ वर्ड्स एड करके उसका मीनिंगफुल सेंटेंस बना सकते हैं। ओके, अक्रॉस द रिवर, तो अक्रॉस द रिवर अगेन क्या हुआ? एक फ्रेज है तो उसका सेंटेंस बनाना हो तो हमें उसमें कुछ वर्ड्स, मीनिंगफुल वर्ड्स उसमें हम लोग एड कर सकते हैं, जैसे कि माय हाउस इज अक्रॉस द रिवर, एट द रेलवे स्टेशन, आई शैल वेट फॉर यू एट द रेलवे स्टेशन। ओके, क्लियर? या आप अच्छे से एक बार रीड कर लेना सारे एग्जांपल्स। अगेन रिमेंबर पर्पल बॉक्स आ गया, तो ये तो आपको मार्क करना है। चलो पेंसिल ले लो और ये मार्क कर लो, इंपॉर्टेंट है। अ फ्रेज शोज इनकम्प्लीट सेंस, फ्रेज क्या बताता है? इनकम्प्लीट सेंस, पूरा मीनिंग तो वो फ्रेज कभी बता ही नहीं सकता है। ओके, तो क्यों ऐसा होता है? बिकॉज इट इज फ्रेम्ड बाय जस्ट अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, थोड़े वर्ड्स का ग्रुप बना के जिसमें से आधा मीनिंग तो निकलता है, इसीलिए फुल मीनिंग उसमें से नहीं निकलता, इसीलिए हम उसको फ्रेज बोलते हैं। इट डज नॉट हैव अ वर्ब, क्यों ऐसा? क्योंकि उसमें कोई वर्ब नहीं होता है। ऐसा ग्रुप ऑफ वर्ड्स है जो आधी सेंस बनाता है। क्यों आधी बनाता है? क्योंकि उसमें तो कोई वर्ब कभी आता ही नहीं है, और जिस ग्रुप ऑफ वर्ड्स में वर्ब नहीं आता है उसका कोई कंप्लीट सेंस, कंप्लीट मीनिंग तो कभी बनता ही नहीं है। इसीलिए तो जो सेंटेंस होते हैं उसका मीनिंग हमें प्रॉपर समझ में आता है। क्यों प्रॉपर समझ में आता है? क्योंकि उसका इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है? उसमें वर्ब होता है। ओके, चलो समझ में आया। फ्रेज आधी सेंस बनाता है, क्यों? क्योंकि उसमें वर्ब यूज नहीं होता है। सेंटेंस ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं, अरेंजमेंट दोनों में होती है प्रॉपर, बस जस्ट डिफरेंस है फ्रेज में वर्ब नहीं होता है, सेंटेंस में वर्ब होता है। क्लियर? इन ईच ऑफ द सेंटेंस गिवन अबव द वर्ब हैज बीन एक्सप्रेस्ड इन द बोल्ड लेटर्स। क्लियर? चलो अभी नीचे एक और एक्सरसाइज थी है, और एक तो उन्होंने बुक में अवेलेबल है, आपके लिए करके ही दिया है। मेक कंप्लीट सेंटेंस बाय यूजिंग द फॉलोइंग फ्रेसेस, फ्रेसेस दिए हैं, मींस आधा मीनिंग आपके समझ में आना चाहिए। ओके, आपको रेस्ट उसमें कुछ ऐड करके वर्ड्स प्रॉपर मीनिंग बनाना है। क्लियर? चलो एट द एयरपोर्ट, ये एक फ्रेज है, एट द एयरपोर्ट मतलब एयरपोर्ट पे। ओके, तो उसका मीनिंग आपको आधा तो समझ में आ गया कि एयरपोर्ट पे,
बट एयरपोर्ट पे तो कुछ भी हो सकता है ना, तो आपको कुछ ऐसे वर्ड्स डालने हैं उसके रिलेटेड जो एक पूरा कंप्लीट सेंटेंस बना है। तो यहाँ पे बना हुआ ही है आई विल रिसीव यू एट द एयरपोर्ट, क्लियर। सेकंड, यस्टरडे मॉर्निंग, ओके। तो यस्टरडे मॉर्निंग इज अ फ्रेज, आधा मीनिंग हमें पता चल रहा है यस्टरडे मॉर्निंग, ठीक है। तो उसमें हमें कुछ ऐसे ग्रुप ऑफ वर्ड्स डालने हैं जिससे हमें उसका पूरा मीनिंग समझ में आए। तो यहां पे बना सकते हैं हम लोग यस्टरडे मॉर्निंग, वेयर वेयर यू यस्टरडे मॉर्निंग, ओके। यस्टरडे मॉर्निंग यानी कि कल सुबह आप कहाँ थे, और ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम, तो यहाँ पे क्या आएगी, क्वेश्चन मार्क आएंगे, ठीक है। तो ये 3 to 6 दिए हैं, एक आपको दिया हुआ था, दूसरा मैंने करके बताया, बाकी आप खुद ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अभी नाउ थर्ड टॉपिक इज क्लॉज। क्या है थर्ड टॉपिक? क्लॉज, द क्लॉज। तो अभी हमने सेंटेंस पढ़ा, फ्रेज पढ़ा, एंड अभी हम पढ़ेंगे क्लॉज, ठीक है। अ क्लॉज, अ क्लॉज कैन बी डिफाइंड अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट फॉर्म पार्ट ऑफ अ सेंटेंस एंड कंटेन्स अ सब्जेक्ट एज वेल एज प्रेडिकेट। क्लॉज क्या है? ऐसा ग्रुप ऑफ वर्ड है That forms a part of sentence, एक part है sentence का जिसमें क्या होता है subject and predicate होते हैं। For example, the king sat on a throne of silver. A king sat on a throne of a silver, ठीक है। और in other words, we can write the same sentence as follow: The king sat on the throne, king का throne पे बैठे, and the throne was made up of silver. तो दो sentence हम लोगों ने बनाए। Subject कौन सा है इसमें? King. The king sat on a throne and the throne was made up of silver. Here देखो, there is a subject king. Subject यानी कि जिसके बारे में हम लोग बोल रहे हैं, ठीक है। The king sat on a throne. तो subject क्या है? King. पर वो कर क्या रहा है? सेट ऑन अ थ्रोन। तो सेट ऑन अ थ्रोन क्या है? प्रेडिकेट इन द फर्स्ट सेंटेंस, क्लियर। चलो, नाउ देयर इज अ सब्जेक्ट, सेकंड सेंटेंस है द थ्रोन वाज मेड अप ऑफ सिल्वर। तो थ्रोन क्या है? अगेन सब्जेक्ट, किसके बारे में हम बात कर रहे हैं? थ्रोन के बारे में बात कर रहे हैं। एंड क्या बात कर रहे हैं? वो क्या होता है? प्रेडिकेट होता है, वाज मेड अप ऑफ सिल्वर, वो क्या है? प्रेडिकेट है, क्लियर। चलो, सेकेंडली, ईच सेंटेंस मेक्स कम्प्लीट सेंस बाय इटसेल्फ। अगर ये दोनों सेंटेंस अलग अलग बनाए तो भी उसमें से करेक्ट मीनिंग निकलता है, यस। सो ईच वन कैन बी कॉल्ड अ सेंटेंस। कम्प्लीट सेंस बनाते हैं दोनों सेंटेंस, इसीलिए अलग अलग बोल सकते हैं कि ये फर्स्ट सेंटेंस, ये सेकेंड सेंटेंस, क्लियर। चलो, अगर अभी Now, if we join these two sentences, we get, अगर ये दोनों सेंटेंस हम join कर देते हैं तो हमें कौन सा सेंटेंस मिलेगा देखते हैं। चलो, when two or more sentences are joined together with the help of conjunctions forming a long sentence, the individual sentences are called clauses. क्या बोलते हैं? Clauses का definition क्या है? When two or more, ऐसे हम दो से ज्यादा सेंटेंस जब ज्वाइन करते हैं कंजक्शन की हेल्प से एंड फॉर्मिंग अ लॉन्ग सेंटेंस, और कंजक्शन की हेल्प से जब हम ज्वाइन करते हैं तो वो बड़ा सेंटेंस बन जाता है, तब वो इंडिविजुअल सेंटेंस होता है ना, वो इंडिविजुअल सेंटेंस जो हम ज्वाइन करते हैं कंजक्शन के थ्रू तो वो अलग सेंटेंस दिखता है पार्ट्स में, तो उसको बोलते हैं क्लॉसेस। जैसे कि द किंग सेट ऑन द थ्रोन, ये एक सेंटेंस था, फिर दूसरा सेंटेंस था द थ्रोन वॉज मेड अप ऑफ सिल्वर। तो ये दो सेंटेंस को जब हमने कंजक्शन के थ्रू हमने ज्वाइन किया तो कुछ ऐसा आया उसका रिजल्ट। देखो, हियर द किंग
sat on a throne. ये कंजक्शन है एंड यस द थ्रोन वॉज मेड अप ऑफ सिल्वर. जब दो सेंटेंस को कंजक्शन के साथ ज्वाइन करते हैं तो ये दो अलग पार्ट जो बनते हैं दो सेंटेंस उसको हम बोलते हैं क्लॉज. ओके चलो सिंस टू सेंटेंस हैव बिकम अ पार्ट ऑफ अ लॉन्ग लार्जर सेंटेंस. ओके जब दो सेंटेंस क्या हुआ हम ज्वाइन कंजक्शन के साथ ज्वाइन किया तो वो एक ही सेंटेंस बना. तो एक सेंटेंस के दो पार्ट्स हुए तो उसको हम क्या बोलते हैं वी डू नॉट कॉल देम सेंटेंस एनी लॉन्गर. हम इन दोनों को सेंटेंस नहीं बोलेंगे. क्या बोलेंगे वी कॉल देम क्लॉसेस. क्लियर सिंपल है क्लॉसेस. दो सेंटेंस को जब हम कंजक्शन के साथ ज्वाइन करते हैं तब हम उसको सेंटेंस नहीं बोल सकते. दोनों को क्या बोलते हैं क्लॉसेस बोलते हैं क्लॉस वन क्लॉस टू. ओके चलो हियर वी कैन नॉट स्टार्ट द गेम व्हाइल इट इज रेनिंग. वी कैन नॉट स्टार्ट द गेम व्हाइल इट इज रेनिंग. शी अराइव्ड आफ्टर द मीटिंग वॉज ओवर. ठीक है तो ये क्या है क्लॉस हमने ज्वाइन किए हैं कंजक्शन के बाद. हियर कंसिडर द फॉलोइंग सेंटेंस जैक मैरिड जूली व्हेन ही वाज 19. जैक ने जूली के साथ मैरिज करी कब जब वो 19 का था. हियर द वर्ड्स जैक मैरिड जूली कुड बी अ कंप्लीट सेंटेंस ऑन इट्स ऑन. जैक मैरिड जूली तो वो कंप्लीट सेंटेंस है यस. एंड द एडिशनल वर्ड्स कौन से एडिशनल वर्ड्स व्हेन ही वाज 19 could not be a complete sense on its own. It is a clause. Okay? A clause is a sentence like construction contained within the sentence. The words when he was 19 is sentence like in the sense that we can analyze it in term of major sentence elements such as the verb subject etc. It own verb and it has a subject complement 19. उसका खुद का subject है verb है and subject complement भी है. ठीक है चलो next. It now definition of clause. A clause of a sentence can be defined as a group of words which forms a part of sentence and has a subject and a finite verb of its on. क्या है क्लॉज ग्रुप ऑफ वर्ड्स है विच फॉर्म्स अ पार्ट ऑफ सेंटेंस एंड हैज अ सब्जेक्ट एंड अ फाइनाइट वर्ब ऑफ इट्स ऑन. क्लियर चलो नाउ लास्ट एक्सरसाइज ऑफ दिस चैप्टर दैट इज वर्किंग जोन. ओके इन दिस एक्सरसाइज व्हाट इज गिवन चलो लेट्स सी राइट द फॉलोइंग वर्ड्स इन द प्रॉपर ऑर्डर टू मेक द कंप्लीट सेंस. ग्रुप ऑफ वर्ड्स दिया है उसको अरेंज करके उसका मीनिंगफुल सेंटेंस निकले वैसे अरेंज करके आपको लिखना है जैसे हमने पहले किया था. तो फर्स्ट यहाँ पे आपको दिया है एज इट इज आपको रेस्ट ट्राई करने. नेक्स्ट सेकेंड एक्सरसाइजेस गिवन बिलो आर सम ग्रुप ऑफ वर्ड्स. नीचे आपके ग्रुप ऑफ वर्ड्स दिए हैं अगर राइट सब्जेक्ट फॉर अ सेंटेंस एंड प्रेडिकेट फॉर अ फ्रेज. क्लियर आपको नीचे एक सेंटेंस दिए हैं 10 उसमें आपको ये सेंटेंस पूरे रीड करने हैं और आप आइडेंटिफाई करना है कि इस सेंटेंस में सब्जेक्ट कौन सा है और प्रेडिकेट कौन सा है. ठीक है द डॉग इज सिटिंग अंडर द टेबल तो ये मीनिंग प्रॉपर कंप्लीट मीनिंग आ रहे हैं कि आधी मीनिंग आ रही है. सेंटेंस मीन्स प्रॉपर अरेंजमेंट विद द कंप्लीट सेंस एंड फ्रेज मीन्स अरेंजमेंट होता है बट मीनिंग प्रॉपर नहीं होता है. ठीक है सो हियर द डॉग इज सिटिंग अंडर द टेबल कंप्लीट सेंस है सेंटेंस है प्रॉपर अरेंजमेंट है फर्स्ट लेटर कैपिटल है एंड में फुल स्टॉप है तो ये सब्जेक्ट है तो हम इधर सॉरी सब्जेक्ट नहीं सेंटेंस. ओके तो ये कंप्लीट सेंटेंस है तो हम यहाँ पे लिखेंगे एस फॉर सेंटेंस. ये सेंटेंस है क्लियर. सेकेंड प्लेइंग फुटबॉल तो वो फ्रेज है यस इट इज अ फ्रेज सो वी विल राइट हियर फ्रेज फॉर टी. ओके स्टूडेंट्स
Hope you understood this. Complete the rest of the exercise by your own. Okay? So, students, hope this whole topic are very well understood by you. Okay, students? So, practice the exercise well of both. Okay? If you are any doubt,